हाय स्टूडेंट्स, माउस का हमारा टॉपिक है माउस क्या चीज़ है। स्टूडेंट्स, माउस के ज़रिए हम कर्सर को आगे पीछे लेकर जाते हैं और क्या करते हैं कि जो हमारा राइट क्लिक होता है उससे हम प्रॉपर्टीज़ वगैरह देखते हैं और जो हमारा लेफ़्ट क्लिक होता है उससे हम अमल दरामद करते हैं, यानी कि किसी फोल्डर को खोलना। ठीक है। The mouse is an input device that enables the user to select commands quickly and perform tasks. इसके ज़रिए हम कमांड्स को सिलेक्ट करते हैं और टास्क जो हैं, काम जो हैं, उन पर परफॉर्मेंस देते हैं, यानी कि परफॉर्म करते हैं। इट हैज़ टू समटाइम 3 बटन्स टू क्लिक ऑन। इसके 2 बटन होते हैं, एक होता है लेफ़्ट क्लिक और दूसरा होता है राइट क्लिक। एक इसके ऊपर टायर सा होता है जिसके ज़रिए आप स्क्रीन को ऊपर नीचे करते हैं। एज द माउस मूव्स द एरो ऑन द स्क्रीन विल मूव एट द सेम टाइम। आप जैसे ही कर्सर को मूव करेंगे तो वो एक्चुअली क्यों हो रहा होगा, क्योंकि जैसे ही आप माउस को मूव करेंगे तो आपका कर्सर भी मूव करेगा स्क्रीन पर। दिस एरो इज़ कॉल्ड द माउस पॉइंटर। उस जो एरो को हम माउस पॉइंटर कहते हैं, क्योंकि उसकी जो पोजीशन है वो माउस की पोजीशन के साथ रिलेटेड है। माउस एक्शंस, आप माउस से कौन से काम करते हैं? क्लिक, क्विकली प्रेसिंग एंड रिलीजिंग द माउस बटन वंस इज कॉल्ड क्लिक। एक दफ़ा माउस के बटन को दबाने को क्लिक कहते हैं। एक होता है राइट क्लिक, एक होता है लेफ़्ट क्लिक। क्लिकिंग ऑन द लेफ्ट माउस बटन विल हाईलाइट द आइकन। Clicking on the right mouse button will display a shortcut or quick menu. डबल क्लिक, 2 बार दबाकर हम कोई भी प्रोग्राम पर एक्शन करते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल फोल्डर को खोला जाता है 2 बार क्लिक करके। क्विकली प्रेसिंग एंड लीजिंग द लेफ्ट माउस बटन ट्वाइस इज कॉल्ड डबल क्लिक। दिस मेथड इज यूज्ड टू ओपन अ फोल्डर और रन अ प्रोग्राम। फिर आता है ड्रैगिंग, माउस को आगे पीछे करना ड्रैगिंग होता है। To press and continue to hold down the left mouse button and move the mouse is called dragging। यानी माउस को क्लिक करके ड्रैग करना, क्लिक करके आगे पीछे करना, उसको क्या बोलते हैं? ड्रैगिंग, माउस ड्रैगिंग। फिर आता है ड्रॉप। आफ्टर ड्रैगिंग रिलीजिंग द माउस बटन टू मूव एन ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड ड्रॉप। जब ड्रैगिंग करने के बाद फॉर एग्जांपल आपने किसी फोल्डर पर क्लिक करके माउस को आगे पीछे किया, आगे पीछे करने के बाद जब आपने उसको छोड़ा तो उसको ड्रॉप कहते हैं। ड्रैग का मतलब है किसी फोल्डर को उठाना और ड्रॉप का मतलब है उसको किसी भी जगह फेंकना। फॉर एग्जांपल आपने जैसे ही फोल्डर पर क्लिक किया तो वो ड्रैग हो गया और आप उसको आगे पीछे करने लग गए। आगे पीछे करने के बाद जैसे ही छोड़ा उसको ड्रॉप कहते हैं। तो एक्चुअली जो फेमस जो एक्शंस हैं फ्रॉम द माउस वो 2-3 तरह के हैं। एक तो है लेफ़्ट क्लिक, दूसरा राइट क्लिक और तीसरा ड्रैगिंग। और अगर चौथे की बात करें तो जो टायर आपको नज़र आ रहा है स्क्रॉलिंग के लिए, आगे पीछे स्क्रीन को ऊपर नीचे करने के लिए यूज़ होता है। आज की वीडियो में हमने माउस के बारे में पढ़ा और साथ में इसके जो प्रीलिमिनरी हमारे पास एक्शन मौजूद हैं उनके बारे में देखा। So gonna see you in the next video. Until then, goodbye for now.